दोस्तों क्या आपको भी अपने मैसेंजर में कॉल्स की साउंड नहीं आ रही है? जब भी दोस्तों आपको मैसेंजर में कोई भी कॉल आती है तो आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में साउंड नहीं सुनाई देती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखिए। इस वीडियो को देखकर आपकी ये प्रॉब्लम 100% फिक्स होने वाली है। तो सबसे पहले दोस्तों अगर इस तरह की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद थोड़ा-सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है ऐप्स मैनेजमेंट के नाम से, या दोस्तों यहाँ पर आपको अकेला ऐप्स भी देखने को मिल सकता है। आपने क्या करना है, आपने इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको फ़ोन के सभी एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पर अपने मैसेंजर एप्लीकेशन को फाइंड कर सकते हैं, या डायरेक्ट आपको ऊपर यहाँ पर सर्च की ऑप्शन देखने को मिलती है। ऊपर दोस्तों सर्च की ऑप्शन से भी आप मैसेंजर को सर्च करेंगे तो फर्स्ट में ही ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। आपने क्या करना है, इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको फर्स्ट में एक ऑप्शन देखने को मिली होगी नोटिफिकेशंस। यहाँ पर दोस्तों आपने इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपकी जो नोटिफिकेशन तो आपका अलाउ रहता है, पर यहाँ पर जो साउंड रहती है उसको आप साइलेंट कर देते हैं कई बार। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर फर्स्ट में जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रही है अलाउ साउंड एंड वाइब्रेशन, इस वाली ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर फर्स्ट वाला जो नोटिफिकेशन है इसको आपने अनेबल रखना है। इसके बाद नीचे आप यहाँ पर एक ऑप्शन और चेक कर सकते हैं नोटिफिकेशन कैटेगरीज का। आपको क्या करना है, इसी ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे इस ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारी ऑप्शन देखने को मिल जाती है। यहीं पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिली होगी कॉल्स की। तो ये सेटिंग दोस्तों हो सकता है यहाँ पर मैसेंजर में आपने बंद की हुई हो, तो आपको क्या करना है, यहीं पर आकर इस सेटिंग्स को चेक करना है और कॉल्स वाली सेटिंग्स को यहाँ पर अनेबल कर देना है, अगर यहाँ पर अनेबल आपने नहीं किया हुआ है। इसके बाद यहाँ से दोस्तों आप बैक आएँगे, आपको क्या करना है, यहीं पर नीचे आपको एक स्टोरेज की ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। स्टोरेज वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर मैसेंजर एप्लीकेशन का आपको क्लियर कैचे कर देना है। ध्यान रखना दोस्तों, क्लियर डाटा मत करना, नहीं तो दोबारा से आपको मैसेंजर में अपनी आईडी के थ्रू यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। आपको सिंपल क्लियर कैचे ही करना है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको मैसेंजर एप्लीकेशन को फोर्स स्टॉप कर देना है। यहाँ पर दोस्तों इन सभी सेटिंग्स को कंप्लीट करते ही आपके यहाँ पर मैसेंजर में साउंड होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर फिर भी साउंड नहीं आ रही है तो एक और सेटिंग यहाँ पर आप मैसेंजर में करेंगे। आपको क्या करना है, दोबारा से मैसेंजर एप्लीकेशन को ओपन करना है। मैसेंजर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद साइड में आप देख सकते हैं आपको 3 लाइन देखने को मिल जाती है मेनू वाली, इस वाली ऑप्शन पर क्लिक करना है। मेनू वाली ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर फर्स्ट में आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी साउंड नोटिफिकेशंस एंड साउंड। यहाँ पर आपने क्या करना है, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको 2 ऑप्शन देखने को मिलेगी वाइब्रेट ऑन रिंग, यहाँ पर आपको इस सेटिंग्स को भी ऑन कर देना है। इन ऐप साउंड्स, इसको भी आपने अनेबल कर देना है। इन दोनों सेटिंग्स को भी दोस्तों यहाँ पर आपने अनेबल कर देना है। इन सभी सेटिंग्स को कंप्लीट करते ही आपको भी दोस्तों मैसेंजर में अब कोई भी कॉल आएगी तो यहाँ पर आपको साउंड सुनाई देगी। तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखकर आपकी प्रॉब्लम ठीक हो गई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और दोस्तों कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताना कि आपकी प्रॉब्लम फिक्स हुई है या नहीं।